ओके, आफ्टर माइट्रल स्टेनोसिस सेकंड जो लीजन है इन माइट्रल वॉल, वो आपके पास माइट्रल की गड्डिटेशन है। मतलब क्या, पहले कंडीशन सुन लें। मतलब क्या, लेफ्ट एट्रियम से ब्लड आ गया, वॉल ठीक है, लेकिन फ्लो का मसला है, अब नॉर्मल फ्लो है। अब जनाब जब ब्लड इधर आ गया लेफ्ट वेंट्रिकल में, और आगे लेफ्ट वेंट्रिकल के आगे जनाब क्या है, हाँ जी एओर्टिक वॉल है ना, एओर्टिक वॉल ओपन, हाँ जी इनटू एओर्टा, ऐसे ही है किसमें, एओर्टा के अंदर। अच्छा, अब जब लेफ्ट वेंट्रिकल में अगर इस वॉल की जनाब आपके पास क्या है, फ्लूपी वॉल है, वीकनेस है, कोई मसला बना है, तो फिर जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड बैक फ्लो जा सकता है ना। yes, वॉल का काम तो वन डायरेक्शन देना है, लेकिन ये बैक फ्लो जाएगा ना फिर। yes, ठीक हो गया, तो अब इसमें आप लोग लिख लें, और जब बैक फ्लो जाएगा इसके ऊपर आपके पास कोई प्रेशर पड़ेगा, yes, प्रेशर पड़ेगा तो कुछ साउंड प्रोड्यूस होगा yes, ना। yes, तो yes, अब लिख लें जी जनाब प्रोड्यूस, लिखें प्रोड्यूस मरमर हेयर। यहाँ पे मरमर आपके पास कौन सा प्रोड्यूस होगा, तो लिखेंगे जनाब अली प्रोड्यूस मरमर हेयर, जनाब अली नॉन एज पेन सिस्टोलिक या हालोसिस्टोलिक मरमर, पेन सिस्टोलिक मरमर, या फिर आपके पास कौन सा मरमर होगा, हालो सिस्टोलिक, बात सेम ही है। ठीक हो गया, पेन सिस्टोलिक मरमर या हालो सिस्टोलिक, मतलब माइट्रल वाल्व की इनसफिशिएंसी से, माइट्रल वाल्व की रीगर्जिटेशन से जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, कौन सा हो रहा है, पेन सिस्टोलिक या फिर हालो सिस्टोलिक मरमर। ये आपने पॉइंट याद रखना। अच्छा, इसके साथ कुछ लिखे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, भाई इसके साथ लिखे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ये एग्जाम के लिए यकीन करें यही क्लू है आप लोगों के लिए। जब क्वेश्चन आएगा हिस्ट्री इस तरह दी होगी, हिस्ट्री इसमें होगी जी, हिस्ट्री होगी पहले तो हिस्ट्री ऑफ एक्यूट रूमेटिक फीवर की हिस्ट्री होगी इसमें एक बार। और इसमें जनाब अली आपके पास एक और बात याद रखिएगा इसमें के साथ में लिखें मरमर रेडिएट, आपके पास मरमर रेडिएट करेगा टू एक्सिला, ये भी बात बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मरमर रेडिएट टू एक्सिला। ठीक हो गया जी। फिर आगे इसमें लिखें ये वाला जो मरमर है, एंड बेस्ट हेयर्ड एट किस एरिया पे जी आपको मिलेगा, ये माइट्रल एरिया। तो देखें मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट्स हमने लिख लिए हैं। अब मुझे ये बताएं पेन सिस्टोलिक का मतलब क्या था। भाई आपके पास पेन सिस्टोलिक का मतलब ये है ना कि यहां से S1 से ले S1 टू S1 तक का आपके पास क्या आएगा, साउंड आएगा, उसको कंप्लीट सिस्टोलिक फेज में। किस फेज में यार, जब लेफ्ट वेंट्रिकल आपके पास कॉन्ट्रैक्ट करेगा, फेज कौन सा है, सिस्टोलिक है। सिस्टोलिक में मतलब क्या, कौन सा मरमर होगा, सिस्टोलिक। अब लेफ्ट वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा, प्रेशर बैक फ्लो ब्लड जाएगा, तो प्रेशर पड़ेगा वॉल के ऊपर, कौन से वॉल, माइट्रल वाल पे साउंड प्रोड्यूस होगा। तो पूरे सिस्टोल में ये हो रहा है इस तरह, इसलिए इसको क्या कह दिया, पेन सिस्टोलिक मरमर। यार एक मैं बार बार चीज कह रहा हूँ, जिस फेज में आइदर वो सिस्टोलिक है आइदर वो डायस्टोलिक, जिस फेज में वो हो रहा है ना प्रोड्यूस, उस फेज के साथ नाम रखना है। अगर वो मिड में है तो मिड, अगर अर्ली है अर्ली, अगर पूरे सिस्टोल में है तो पूरे हॉलो या पेन, अगर आपके पास मतलब कि सिर्फ सिस्टोलिक है तो आप उसको सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर, अगर ब्लड निकलने के दौरान है उसको इजेक्शन कह दें। मेरी बात समझ रहे हैं ना यार, ये सिंपल चीजें। अच्छा, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको हिस्ट्री के लिए। अच्छा, अब आ जाते हैं आगे नेक्स्ट, अब हेडिंग दें माइट्रल वाल प्रोलैप्स। हमने कितनी कंडीशन पढ़ी है माइट्रल वाल की अभी तक, लीजन एक स्टेनोसिस, दूसरी तीसरी कौन सी है, तीसरी माइट्रल वाल प्रोलैप्स। अब ये समझने वाली थोड़ी सी चीज है, माइट्रल वाल प्रोलैप्स, इसके कुछ पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। अगर मैं आपसे पूछूं, मेरा आपसे क्वेश्चन है, डॉक्टर साहब पेशेंट आपके पास आया जनाब अली, उसको ना मतलब कि उसकी हिस्ट्री थी एक्यूट रूमेटिक फीवर की, ठीक हो गया। अच्छा, एक्यूट रूमेटिक फीवर की हिस्ट्री थी, और जब आपने अस्कुल्टेट किया उसका साइन एंड सिम्टम देखे, और जब आपने अस्कुल्टेट किया हार्ट को,
तो जनाब अली माइट्रल एरिया पे आपको साउंड मिला, उसका नाम पैन सिस्टोलिक मर्मर था, और साथ में रेडिएट कर रहा था। आप अक्सिला की तरफ जब जा रहे थे ना, अक्सिला की तरफ जब जा रहे थे तो आपको मिलता जा रहा था वो साउंड। तो व्हाट इज मोस्ट लाइकली डायग्नोस? माइट्रल रीगर्डी। यार इस तरह के इंसान, ठीक, ये पॉइंट है। अच्छा आप लिखेंगे माइट्रल वाल प्रोलैप्स। अब माइट्रल वाल प्रोलैप्स याद रखिएगा, आपके पास कैन बी सीवियर, कैन बी माइल्ड, कैन बी मॉडरेट, ऐसे ही है ना? भाई माइल्ड, सबसे पहले तो आपको माइट्रल वाल प्रोलैप्स होता क्या है, पहले तो ये आपने मतलब कि थोड़ा सा समझना, ठीक है। याद रखिएगा जब आपके पास लेफ्ट वेंट्रिकल जनाब कॉन्ट्रैक्ट करता है ना, सुन ले प्लीज, जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है ब्लड के प्रेशर की वजह से ये वाल आपके पास हो जाता है कुछ लोगों में फ्लोपी, मतलब क्या वीक, फ्लोपी वीक आपके पास ये वाल होता है। जब ये मुझे एक बात बताएं, जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो इसका प्रेशर पड़ेगा ना माइट्रल वाल पे, पड़ेगा। जब ये वीक होगा ये ऊपर की तरफ बल्ज हो सकता है कि नहीं हो सकता? हो सकता है ना। तो जब ये ऊपर, अब अगर ये थोड़ा गया इसको कहते हैं माइल्ड, अगर उससे ज्यादा गया थोड़ा सा उसको मॉडरेट, अगर बहुत ज्यादा गया उसको क्या कहते हैं? सीवियर। ठीक हो गया। इस समय ये ऊपर की तरफ ये चला। अच्छा अब आ जाते हैं, आगे बात कर लेते हैं। देखें इसमें लिखें प्रोड्यूस, इसके लिखें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, पहले इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखें जी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में इसमें क्या है आपके पास, सबसे पहले लिखें नंबर 1, इसके लिखें इंसिडेंस। यार ये आपको पॉइंट पता होना चाहिए, इंसिडेंस, इंसिडेंस। और इंसिडेंस में आप लोग लिखे 10% ऑफ नॉर्मल पॉपुलेशन में ये होता है, 10% ऑफ नॉर्मल पॉपुलेशन। भाई याद रखिएगा अगर 100 है ना, 100 पेशेंट है, 100 में से 10 लोगों को मे बी कि ये नॉर्मली आपके पास हो, ठीक है, लेकिन डिपेंड करता है क्या ये माइल्ड है, क्या ये मॉडरेट है, क्या ये सीवियर। मेरी बात समझ रहे हैं ना? माइट्रल वाल प्रोलैप्स है ये नॉर्मली भी। अच्छा इन यंग एंशियस फीमेल्स में ये ज्यादा होता है। आपके पास जब हिस्ट्री होगी ना, हिस्ट्री होगी यंग एंशियस, एंशियस मतलब जो बड़ी खौफजदा सी रहती है, ठीक है, एंशियस फिक्रमंद फीमेल। अच्छा या बुक में आपके पास होगा क्या कि जनाब आपके पास यंग फीमेल साइकेट्रिक की हिस्ट्री होगी, यंग फीमेल, यंग हिस्ट्री ऑफ यंग फीमेल साइकेट्रिक की हिस्ट्री होगी। साइकेट्रिक मतलब कि आपके पास क्या होगी, साइकेट्रिक की हिस्ट्री होगी। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना, ठीक है, यंग फीमेल साइकेट्रिक हिस्ट्री होगी, ये आप लोगों को पॉइंट इसका पता होना चाहिए। अच्छा फिर आगे बात कर लेते हैं जी। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, इसमें ये तो आपको मिल गया क्लू, ठीक है, ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यंग फीमेल साइकेट्रिक हिस्ट्री या यंग फीमेल एनसीएस फीमेल आपके पास होगा। अच्छा इसमें प्रोड्यूस हियर, प्रोड्यूस मर्मर हियर। भाई कौन सा साउंड आपको इसमें मिल सकता है? तो आपके पास जो साउंड आपको मिलेगा ना वो आपको मिलेगा, हाँ जी, लेट। अच्छा इसके अंदर ना माइट्रल रिगर्डिटेशन के अंदर एक और पॉइंट याद रखिएगा, पोस्ट एमआई की हिस्ट्री भी हो सकती है, पोस्ट एमआई हिस्ट्री भी हो सकती है। ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बताइए फर्स्ट एड में लिखा हुआ है, ठीक है। तो पोस्ट एमआई की हिस्ट्री आपको पॉइंट पता होना चाहिए। पोस्ट एमआई के बाद अगर किसी को ये मसला हुआ है ना तो आपके पास इस्कीमिक हार्ट डिजीज के साथ, ठीक है, इस्कीमिक हार्ट डिजीज में आ जाता है एम। तो ये भी आप लोगों को पॉइंट पता होना चाहिए, मतलब कि पेशेंट को जी पहले इस्कीमिक हार्ट डिजीज में एमआई था, ठीक है, या एंजाइना के साथ, तो आपके पास जनाब फिर ये साउंड मिला तो आप किसके बारे में सोचेंगे? माइट्रल रिगर्डिटेशन के बारे में, ठीक है। अच्छा जी अब इसमें लिखें, अच्छा जी इसमें जो साउंड प्रोड्यूस होगा पहले तो वो लिख लेना, लिखे लेट सिस्टोलिक मर्मर, लेट सिस्टोलिक मर्मर, लेट सिस्टोलिक मर्मर, या फिर आप बुक ने लिखा हुआ है लेट सिस्टोलिक मर्मर विद मिड सिस्टोलिक क्लिक, विद मिड सिस्टोलिक
क्लिक। अब यार देखें, ये आप लोगों को पॉइंट पता होने चाहिए। क्लिक आ गया ना लफ्ज, स्नैप भी आया था, क्लिक भी आया था। क्यों आपको पढ़ाया? इसलिए आपको करवाया गया। माइट्रल स्नैप किस में था बताए ना मुझे? माइट्रल स्टेनोसिस में। क्लिक किस में आ गया? वाल प्रोलैप्स में आ गया। आगे दोनों साउंड अबनॉर्मल साउंड। अब इसमें भी क्या था? क्लिक हमने कहा था अबनॉर्मल हार्ट साउंड है, हाँ जी। तो आपके पास ओपनिंग ऑफ द अबनॉर्मल वाल पे होगा और साथ में ड्यूरिंग सिस्टोल में होगा। बात क्लियर होगी? डेफिनेशन उधर से भी क्लियर, डेफिनेशन इधर से भी क्लियर। अब देखें वो कहता क्या है, वो कहता है, अच्छा बुक ने इसको लिखा हुआ है क्रिसेंडो लेट सिस्टोलिक मर्मर पे। क्रिसेंडो का मतलब डिक्रीज, क्रिसेंडो का मतलब डिक्रीज। एक होता है क्रिसेंडो, एक होता है डिक्रीसेंडो जी। तो इसमें देखे डिक्रीज, इसमें लिखा हुआ है क्रिसेंडो लेट सिस्टोलिक मर्मर। मतलब यार इस मर्मर को समझ ले, मतलब हुआ क्या? लेफ्ट वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट करना है। जब लेफ्ट वेंट्रिकल में कॉन्ट्रैक्ट करना है तो मुझे एक बात बताएं, फेज कौन सा हो गया डॉक्टर सामने? सिस्टोल। एक एक पॉइंट को ये सिस्टोल हो गया, ठीक है। जब इस वॉल, ये वॉल वीक होगा सिस्टोलिक फेज में, एक तरह से आपके पास इनिशियली तो इस वॉल ये कंपनसेट करेगा, इनिशियली ये वॉल कंपनसेट करने की कोशिश करेगा ना, आइदर वो भी। लेकिन जब प्रेशर बहुत ज्यादा होगा उसकी वजह से इसको ये कंपनसेट नहीं कर पाएगा, तो मिड में जाके जनाब ये ऊपर की तरफ चला जाएगा। जब ये ऊपर जाएगा तो एक अबनॉर्मल साउंड होगा ना, ये वाल ओपन हो गया एक तरह से, भाई इसमें क्लोज होना था, ये ओपन रह गया ना। जब ये ओपन होगा, नॉर्मली ओपन हुआ तो साउंड प्रोड्यूस होगा, होगा। इसलिए इसको क्या कह दिया? मिड सिस्टोलिक मर्मर। बात समझ आ गई? और ये फिर लेट हो रहा है थोड़ा सा, मतलब थोड़ा लेट हो गया ना। लेफ्ट वेंट्रिकल ने इनिशियली प्रेशर से वो नहीं ओपन हुआ, लेकिन बाद में जब हुआ तो फिर थोड़ा लेट हो गया। क्या कह दिया? लेट सिस्टोलिक मर्मर। भैया बात समझ आई? क्रिसेंडो, क्रिसेंडो भी लिख सकते हैं, क्रिसेंडो लेट सिस्टोलिक। एक कोई पॉइंट आया इसमें मुश्किल बताए ना मुझे? नो सर। तो इजी पॉइंट है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। अब लिखे थोड़ी सी काज बाय माइट्रल वाल के लिखे इटियोलॉजी, माइट्रल वाल प्रोलैप्स के लिखे नीचे इटियोलॉजी या एसोसिएशन। इटियोलॉजी या फिर आप लोग लिखे एसोसिएशन, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। माइट्रल वाल की एसोसिएशन या इटियोलॉजी। अब इसमें आपके पास क्या है जी? लिख लें जनाब अली कास्ट बाय मैक्स, हाँ जी ठीक है, मैक्सिमाटोसिस, डीजेनरेशन, मैक्सिमाटोसिस, डीजेनरेशन, प्राइमरी एंड सेकेंडरी जनाब अली आप लोग याद रखिएगा, प्राइमरी एंड सेकेंडरी कनेक्टिव टिश्यू डिजीज, कनेक्टिव टिश्यू डिजीज। और साथ में लेके कनेक्टिव टिश्यू डिजीज में अब सच एज जनाब अली मार्फन सिंड्रोम, हाँ जी कौन सी? मार्फन सिंड्रोम। और दूसरा इसमें एक और लिखा हुआ है आपके पास, उसका नाम है हेलर्स डेनलोस सिंड्रोम, हेलर्स डेनलोस सिंड्रोम। तो ये अगर किसी की हिस्ट्री है ना मार्फन सिंड्रोम की, हेलर डेनलोस सिंड्रोम की, और उसके बाद आपको क्या मिला जनाब अली? लेट सिस्टोलिक या मिड सिस्टोलिक क्लिक मर्मर, तो जनाब अली उसको फिर आप लोग डायग्नोस, और साथ में यंग फीमेल है तो क्या डायग्नोस करेंगे? माइट्रल वाल प्रोलैप्स। सारे मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट हो गए आपके पास। एनी क्वेश्चन प्लीज? अच्छा इसमें इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस हो सकता है, पोस्ट देखे प्री डिस्पोज हो सकता है। अगर किसी को ये हुआ है ना माइट्रल वाल प्रोलैप्स, तो उसके बाद ना ये लोग, इन लोगों को मतलब कि कैन प्री डिस्पोज टू इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस। तो ये लफ्ज आपने लिख लेना प्लीज, कैन प्री डिस्पोज, हाँ जी, टू इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस। तो ये भी पॉइंट आपने साथ में मेंशन करना। ओके जी, नेक्स्ट लिखें। ये आपके पास हाँ जी माइट्रल वाल को हो गए। अब हमने पढ़ने थे एओर्टिक वाल के, किसके? एओर्टिक वाल। लेकिन एओर्टिक वाल, चले हेडिंग दे, रीजन ऑफ एओर्टिक वाल।
पहले एओर्टिक वॉल कर लेते हैं, फिर बाकी जो आपके पास रह जाएंगे उनको डिस्कस कर लेंगे हम। ये क्लियर हो गया? यस सर। तो हेडिंग दें एओर्टिक वॉल लीजन्स। अगर एक पेशेंट है डॉक्टर साहब, उसकी हिस्ट्री है मॉर्फिन सिंड्रोम की है, ठीक है, और साथ में उसको जनाब मिड सिस्टोलिक मर्मर है ऑन माइट्रल एरिया, तो और फीमेल है, ठीक है, यंग फीमेल है, तो आप लोग डायग्नोस क्या करेंगे उसको? एमबीसी जी हाँ जी, माइट्रल वॉल प्रोलैप्स। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना है। लिखे आप लोग जी एओर्टिक लीजन ऑफ एओर्टिक वॉल, लीजन्स ऑफ, ये नंबर कौन सा है? नंबर 4 ना? यस सर। नंबर 4 लीजन्स ऑफ एओर्टिक वॉल, लीजन ऑफ एओर्टिक वॉल। अच्छा, लीजन ऑफ एओर्टिक वॉल में सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे जी यहाँ पे? हाँ जी, एओर्टिक वॉल स्टेनोसिस नंबर 1, स्टेनोसिस नंबर 1 जी, एओर्टिक वॉल स्टेनोसिस। तो देखें सीक्वेंस में आप लेके जा रहे हैं इसको, ठीक है। तो इसकी अगर मैं स्टेनोसिस की बात करूं तो लिखे एक तो पॉइंट इसके साइड बाय साइड लिखे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपने याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो लिखे जी आप लोग इसमें, आप एक तो ये कॉमन इन, हाँ जी, कॉमन इन ओल्डर्स में, नो डाउट कि ये यंग्स में, यंग मतलब के यंगर्स में हो सकता है, लेकिन इसमें ना एओर्टिक वॉल के होते हैं जनाब इसके 3 कस्प, लेकिन अगर यंग्स में 2 कस्प है ना, तो फिर उनमें भी ज्यादा से ज्यादा आपके पास इस तरह से चांसेस होंगे। अच्छा, फिर इसकी जो निमोनिक, इसमें जो पेशेंट आता है ना आपके पास, उसके लिखे निमोनिक लिखे। इसकी जो प्रेजेंटेशन है भाई, प्रेजेंटेशन की मैं एक तरह से बात कर रहा हूँ, इसकी जो प्रेजेंटेशन है ना पेशेंट की, वो ऐसे आती है। कॉमन इन ओल्डर पेशेंट होगा, निमोनिक आपके पास क्या होगा जी? सैड, SAD सैड, ये बुक ने मेंशन किया हुआ है। सैड का मतलब क्या है? S स्टैंड फॉर, ये पेशेंट सिंकोप होगा, पेशेंट क्या होगा? सिंकोप होगा। A स्टैंड फॉर, इसको एंजाइना होगा, एंजाइना। और फिर जनाब अली इसको D स्टैंड फॉर क्या होगा? हाँ जी, D स्टैंड फॉर डिस्निया, क्या होगा? डिस्निया होगा। एनी क्वेश्चन प्लीज? तो ये 3 सिम्टम्स भी इस बंदे को होंगे, ठीक है। ये साइन एंड सिम्टम आप लोगों को इसमें मिलेंगे पेशेंट के अंदर। अच्छा, यहाँ पे एक साइड पे बना लें, दिस इज अ सिंपल फॉर्चून में ह्यूमन हार्ट, इसको समझने के लिए। और हम पा रहे हैं एओर्टिक वॉल को। यहाँ पे आपके पास क्या है जी? एओर्टिक वॉल है, एओर्टिक वॉल ओपन इन, हाँ जी, एओर्टिक वॉल ओपन इन, किसमें ओपन होता है? एओर्टा में। अच्छा, अब मुझे देखें, ये ना ओल्डर्स में क्या होता है कि इस वॉल की ना, हम बात किसकी कर रहे हैं भाई? एओर्टिक वॉल स्टेनोसिस की बात कर रहे हैं ना। एओर्टिक वॉल स्टेनोसिस में ओल्डर्स में यहाँ पे क्या हो जाता है? कैल्शियम की डिपोजिशन, क्या हो जाती है? कैल्शियम की मतलब कैल्सिफाइड वॉल हो जाता है। कैल्सिफाइड ये वॉल होगा ना, जब ये कैल्सिफाइड, तो इस वॉल की क्या हो जाएगी? स्टेनोसिस, मतलब नर्विंग। तो ये मोर देन 60 इयर्स, याद रखिएगा, एज के हिसाब से बात बताई जाती है कि मोर देन 60 इयर्स ऑलमोस्ट, ठीक है। ये आपने पॉइंट याद रखें। अच्छा, अब बात कर लेते हैं इसमें मरमर की, कौन सा मरमर प्रोड्यूस होगा? लिखें प्रोड्यूस मरमर हियर। तो भाई कौन सा मरमर यहाँ पे प्रोड्यूस होगा उसकी बात करते हैं। अब याद रखें यार, मैंने आप लोगों से पूछना है, मुझे तो आपने बताना है डॉक्टर साहब, ये आपके पास लेफ्ट एट्रियम है यार। अब मैं बहुत सारे मैंने समझाए हैं, ये मैंने आप लोगों से पूछे। ये लेफ्ट वेंट्रिकल है, यहाँ से लेफ्ट एट्रियम से ब्लड आया, लेफ्ट वेंट्रिकल। और अब मुझे ये बता, जब इसमें आपके पास एंड डायसिस्टोलिक वॉल्यूम पूरा हो जाएगा, 140 ml ब्लड पूरा हो गया, अब इसने क्या करना है? कॉन्ट्रैक्ट, मतलब सिस्टोल करना है। जब ये सिस्टोली फेज में जाएगा, सिस्टोल करेगा। सिस्टोल करने का पर्पस क्या है? ब्लड को पंप करना है, ब्लड को बाहर निकालना है, ठीक हो गया। सिस्टोल करना है तो ब्लड को बाहर निकालना है। तो जब ये वॉल्व आगे कैल्सिफाइड होगा तो भाई इसके ऊपर प्रेशर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? जब इसके ऊपर प्रेशर पड़ेगा तो अबनॉर्मल साउंड आएगा, क्या होगा?
साउंड क्या आएगा फिर? सर सिस्टोलिक आएगा। सिस्टोलिक मिड या कोई बताओ ना, सिस्टोलिक मिड सिस्टोलिक ब्लड को क्या कर रहा है, बाहर नहीं निकाल रहा है ये इजेक्शन। सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर आएगा ना Second यार, इसमें कोई बताया ना मुझे, कोई कॉमन सेंस अकल को भी थोड़ा यूज करते जाए ना। तो मैंने इसलिए सिस्टोलिक है, ब्लड को बाहर निकालना है, साउंड जो वॉल है वो अबनॉर्मल है, साउंड प्रोड्यूस होगा, सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर होगा। सेकंड है मिड। ठीक है, अब जी बिल्कुल, तो सेकंड नेम उसका क्या है? मिड सिस्टोलिक मरमर। यार है कोई बात मुश्किल इसमें? बताओ ना मुझे। इधर आओ ना, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। ये पकड़ पेन, ये हमें समझाओ सबको कि ये मैंने क्या बोला है, जल्दी सर करो। आपने कहा जैसे कि सर यहाँ पे ब्लड आएगा 140 ml ब्लड पूरा हो जाए सर, ठीक है। तो फिर हमारे पास यहाँ पे प्रेशर पड़ेगा सर वेल्व पर। अगर वेल्व पर प्रेशर पड़ेगा सर तो हमारे पास हम यहाँ पे चेक करेंगे सर कि क्या शो है, कौन सी मतलब पेशेंट को वॉल्व में प्रॉब्लम क्या है? जी सर यहाँ पर हमारे साथ स्टीनोसिस है सर। स्टीनोसिस, जबरदस्त। स्टीनोसिस। अच्छा ठीक हो गया। लेफ्ट वेंट्रिकल में आपके पास जब 140 ml ब्लड हो गया तो फिर ये किस फेज में जाएगा? सर ये सिस्टोलिक में। सिस्टोलिक में जब जाएगा तो पर्पस क्या होगा? जी सर जब यहाँ पर हमारे पास प्रेशर पड़ेगा सर तो हमें इजेक्शन फ्रैक्शन साउंड जो है सर वो सुनाई देगा। मतलब इजेक्शन फ्रैक्शन होगा, ठीक है, ओके। इजेक्शन फ्रैक्शन मतलब कि आपके पास सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर आएगा, ऐसे ही है ना? तो ये आप लोगों को आपको पॉइंट, ओके गुड हो गया, चलें ये आपको पॉइंट। अच्छा नेक्स्ट, अच्छा यार देखें, लिखें प्रोड्यूस मरमर हेयर, तो आपके पास मरमर कौन सा आएगा? बुक लिखती है क्रीसेंडो डिक्रीसेंडो, मैं बताता हूँ, क्रीसेंडो डिक्रीसेंडो क्रीसेंडो मिड सिस्टोलिक मरमर। और मुझे ये बताएं मिड सिस्टोलिक मरमर का दूसरा नाम क्या है? इजेक्शन, सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर, ऐसे ही है ना? इसका जो सेकंड नेम है सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर। एनी क्वेश्चन, एनी कंफ्यूजन? ये सारे के सारे पॉइंट क्लियर हो गए। देखिए क्रीसेंडो का मतलब होता है इंक्रीज होना, डिक्रीसेंडो का मतलब क्या है? डिक्रीज, कभी कम तो कभी ज्यादा, ठीक है? तो मिड सिस्टोलिक मरमर है, सेकंड नेम सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर है। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना है। आगे लिखे प्लीज, आगे लिखे एंड बेस्ट अस्कुल्टेट जनाबरी एट एओटिक एरिया, आपको एओटिक एरिया में ये बेहतरीन सुनने को मिलेगा, ठीक है? तो ये आपने पॉइंट याद रखना है। अच्छा जी, अब एओटिक एरिया याद रखना है, यहाँ पे दो चीजें सुनना है। एओटिक एरिया में भी मैंने आपको बताया था, एक आपके पास A2 है, यहाँ पे S2 आपके पास हार्ट साउंड है, और एक आपके पास है जी A1। ये भी आप लोगों को दो पॉइंट याद रखने होंगे। अच्छा अब सुन ले, और इस मरमर के जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में से एक पॉइंट आपने ये कॉमन इन ओल्डर, फिर इसकी प्रेजेंटेशन सैड, फिर आपने लिखना है इसका एक इंपॉर्टेंट थर्ड पॉइंट लिखें कि भाई सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर या मिड सिस्टोलिक मरमर, मिड सिस्टोलिक मरमर इंक्रीज बाय इंटेंसिटी। मुझे ये बताएं, लेफ्ट साइड पे अगर आपने ब्लड फ्लो को ज्यादा करना है तो ड्यूरिंग इंस्पिरेशन करेंगे कि एक्सपिरेशन करेंगे? बताएं ना, अगर आपने लेफ्ट साइड पे ब्लड फ्लो को ज्यादा करना है तो ड्यूरिंग एक्सपिरेशन के ड्यूरिंग इंस्पिरेशन? इस पे एक्सपिरेशन पे ना, एक्सपिरेशन पे, क्योंकि इंस्पिरेशन आपने राइट साइड पे बात की थी, राइट साइड के मरमर को चेक करने के लिए, तो भाई लेफ्ट साइड पे मरमर को चेक करने के लिए इंक्रीज बाय, हाँ जी, एक्सपिरेशन। तो यार ये भी काम आप लोग अगर चेक करना चाहते हैं तो ये आप लोग करवा सकते हैं कि नहीं करवा सकते? लंबा डीप
गहरा सांस बाहर निकालें और स्टे करें, तो भाई उससे क्या होगा, आपके पास लेफ्ट साइड पे हाँ जी वॉल्यूम इंक्रीज होगा। तो ये भी आपने पॉइंट इसका याद रखना है, ठीक है। एनी क्वेश्चन प्लीज। और लिखें ये जो मरमर है ना, इंपॉर्टेंट पॉइंट भाई यार, ये देखें मेरी बात सुने, मरमर मिड सिस्टोलिक, मरमर मिड सिस्टोलिक मरमर रेडिएट टू मिड सिस्टोलिक मरमर रेडिएट टू कैरोटिड। ये आपके पास किस पे जाएगा जनाब, कैरोटिड की तरफ जाएगा। ये आपको पॉइंट पता होना चाहिए प्लीज। सो इसमें कभी मरमर इंक्रीज होगा तो कभी ये डिक्रीज होगा। मिड सिस्टोलिक मरमर का दूसरा नाम सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर है। कैसे किस फेज में है मैंने आपको ये बात बता दी है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को मैंने ये बात इंपॉर्टेंट पता होनी चाहिए, मिड सिस्टोलिक मरमर रेडिएट किसकी तरफ करता है। यार एंड पे मैंने क्वेश्चंस पूछने हैं आप लोगों से, ठीक है, एंड पे क्वेश्चन सेशन होगा। अच्छा फिर आगे लिखें जी आप लोग, नेक्स्ट हमारे पास है, नेक्स्ट ये तो थे आपके पास वॉल्स के, चारों वॉल्स के। अब वॉल से थोड़ा सा हटके अगर बात करें तो हेडिंग दे हुक्म, हमने ना इसके साथ कंपेयर करना है क्योंकि उसकी मिलती जुलती चीजें हैं। तो लिखे जरा हेडिंग दे हुक्म का मरमर, हुक्म के बारे में। हुक्म बेसिकली क्या चीज है बताए ना, हाइपरट्रोफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी है, ठीक है। इसमें डायलेशन तो बहुत ज्यादा हो रही होती है, ठीक है ना, ऐसे ही ना एक तरह से कंस्ट्रिक्शन कम हो रही होती है ना, मतलब कि इसमें ब्लड आ रहा होता है। अब देखते हैं इसमें सिनेरियो क्या है हमारे पास। अच्छा जी, इसमें आप लोग लिखे प्रोड्यूस, यहाँ पे लिखे प्रोड्यूस मरमर हेयर, यहाँ पे जो मरमर प्रोड्यूस होगा लिख लें मिड सिस्टोलिक मरमर। कौन सा? मिड सिस्टोलिक मरमर, मिड सिस्टोलिक मरमर। भाई अब मुझे ये बताएं, इसमें भी मिड सिस्टोलिक मरमर है और इसमें भी मिड सिस्टोलिक मरमर है, मतलब इसमें भी आपके पास क्या है, सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर है और इसमें भी आपके पास सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर है। तो फर्क क्या है, कैसे डिफरेंशिएट करेंगे आप लोग इसको? हाँ जी बताएं ना। और एंड आप ये भी लिख लें, एंड बेस्ट अस्कुल्टेट एट, हाँ जी, बेस्ट अस्कुल्टेट एट aortic area पे आप इसको बेस्ट अस्कुल्टेट करते हैं, ठीक है। अच्छा, या फिर अस्कुल्टेट एट लेफ्ट लोअर स्टर्नल बॉर्डर, ये आप लोग बात कर सकते हैं। अच्छा जी, इसमें याद रखिएगा एक साइड पे ना पहले लिखे एक नोट, छोटा सा नोट लिखें यार, ताकि ये चीजें ना, अच्छा ये मैं इंपॉर्टेंट बताने लगा पॉइंट, ठीक है। इंक्रीज प्रीलोड लिख लें, इंक्रीज प्रीलोड, इंक्रीज आफ्टर लोड, पता ना आफ्टर लोड और प्रीलोड का तो पता ही है ना अब। हाँ जी, इंक्रीज प्रीलोड और इंक्रीज आफ्टर लोड। तो जब ये आपके पास होगा ना तो मरमर ऑफ हुक्म आपके पास डिक्रीज हो जाएगा। रिजल्टेंट मरमर ऑफ हुक्म आपके पास क्या होगा, विल डिक्रीज, ये आपके पास से डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। बट ये भी पॉइंट याद रखें, बट इन डिक्रीज आफ्टर लोड, डिक्रीज प्रीलोड और डिक्रीज आफ्टर लोड, ठीक है। डिक्रीज प्रीलोड, डिक्रीज आफ्टर लोड, तो ऑल मरमर डिक्रीज होंगे। सुन लें, ऑल मरमर डिक्रीज बट, हाँ जी, बट इंक्रीज हुक्म मरमर, इंक्रीज हुक्म मरमर। ये मैंने ये पूरे पेज की लंबी सारी स्टोरी जो है ना सिर्फ इतने सारे लफ्जों में समा दी है। एक कंसेप्ट है कि जब भी आफ्टर लोड या प्री लोड इंक्रीज होगा, सारे मरमर आपके पास इंक्रीज होंगे लेकिन हुक्म का डिक्रीज होगा।
तो इसके साउंड कम होगी। बाकी हाँ जी, जब प्री लोड आफ्टर लोड कम होंगे तो मरमर सारे डिक्रीज होंगे और आपके पास इसका क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। ठीक हो गया, ये पॉइंट आपने याद रखना। अच्छा, अब इसमें लिखें कि इसका ये जो मरमर है ना, हाँ जी, मिड सिस्टोलिक मरमर लिखे, मिड सिस्टोलिक या सिस्टोलिक इजेक्शन मरमर। मिड सिस्टोलिक मरमर जनाब अली क्या करता है, मिड सिस्टोलिक मरमर डिक्रीज इन इंटेंसिटी, डिक्रीज इन इंटेंसिटी, इसकी शिद्दत कम होगी, हाँ जी, बाय एक्सपायरेशन। भाई बताएं, बात समझ आई? दोनों में फर्क आ गया समझ? उसमें क्या थी, इंटेंसिटी इंक्रीज। हाँ जी भाई, आपके पास एओर्टी वाल की जब स्टेनोसिस थी तो इसमें आपके पास क्या थी, एओर्टी वाल की स्टेनोसिस में क्या थी, आपके पास मरमर इंक्रीज हो रहा था, हाँ जी, ऑन बाय एक्सपायरेशन, लेकिन इसमें क्या थी, कम हो रहा है। ये बात आपको समझ आ रही है कि नहीं आ रही? Yes, sir. ये आपने पॉइंट याद रखना। अच्छा, नेक्स्ट आगे बात कर लेते हैं। ओके, अच्छा, एओर्टी वाल स्टेनोसिस में ना एक और पॉइंट लिखे, इंपॉर्टेंट पॉइंट में पॉइंट नंबर लिखे 5। भाई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में पॉइंट नंबर 5 आप एक और लिखें। इसमें इन्होंने लिखा हुआ है पल्स, लिखे पल्स वीक विद डिले पीक, विद डिले पीक। ये मैं पॉइंट नंबर 5 लिखवा रहा हूं, इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट एओर्टिक वाल स्टेनोसिस में। इसको बुक ने मेंशन किया है कॉल्ड, इसको कहते हैं कॉल्ड जनाबे पल्सस। ये जब आप बुक पढ़ें तो आप लोगों को ये पता होना है, पल्सस पेरस जनाबे एट टॉर्टस। ठीक है, तो ये आपकी बुक में पॉइंट लिखा है, इसका मतलब ये है, इसका मतलब पल्स वीक विद डिले पीक। ठीक हो गया, तो ये बुक ने मेंशन किया हुआ है, ये आपको पॉइंट इसका पता होना चाहिए। अच्छा, उसके बाद हमारे पास क्या है जी, नेक्स्ट अब लिखे एएसडी, मरमर ऑफ एएसडी एंड पीएसडी। हाँ, ये क्लियर है? यस सर। हुक्म, अगर आपने डिफरेंशिएट करना है डॉक्टर सामा, हुक्म और एओर्टिक स्टेनोसिस में, तो आप लोग कैसे करेंगे? ये एक्सपायरेशन के थ्रू कर सकते हैं। दोनों में मरमर तो सेम है और एक्सपायरेशन के थ्रू आप लोग इसको कर सकते हैं, और ये आपको पॉइंट। लेकिन एक और बात है, एक और बात देखें, हुक्म के अंदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखें, इसके लिखे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में एक तो ये नोट आपने लिखा है, इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जी। इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, मैं और भी चले आपको बताता हूं। नंबर 2 पे इसका लिखे इंपॉर्टेंट पॉइंट, यंग पेशेंट की हिस्ट्री होगी, यंग पेशेंट हिस्ट्री होगी। ठीक है, नंबर 3 पॉइंट लिखे, यंग पेशेंट हिस्ट्री होगी, डेथ ड्यूरिंग एक्सरसाइज होगी, डेथ ड्यूरिंग एक्सरसाइज, डेथ ड्यूरिंग एक्सरसाइज होगी, और एथलीट की हिस्ट्री हो सकती है, यहाँ पे एथलीट की जनाब इसमें हिस्ट्री हो सकती है। तो ये पॉइंट आपको कुछ याद आया? हाँ जी, हाइपरट्रोफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी में कंस्ट्रक्शन, इससे डायलेशन हो रही, कंस्ट्रिक्शन नहीं हो रही, तो ये आप लोगों को पॉइंट इसका पता है, ये इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अच्छा, इसमें यंग हिस्ट्री है, इसमें क्या है, ओल्ड की हिस्ट्री है। अब समझ आया कोई डिफरेंस? इसमें बाय एक्सपायरेशन क्या हो रहा है, इंटेंसिटी इंक्रीज हो रही है, इसमें क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। दोनों में मरमर क्या है, सेम है। ये पॉइंट आपने याद रखना है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट लिखें मरमर ऑफ बीएसडी। मेरे ख्याल में यार अब ये क्लियर हो गया, ऐसे ही है? यस सर। चलो, अब हम लिखते हैं जी मरमर ऑफ बीएसडी, मरमर ऑफ बीएसडी ना। हाँ, नंबर कौन सा जी? ये नंबर 5, मरमर ऑफ वीएसडी, वीएसडी का जो मरमर। अच्छा, वीएसडी के अंदर ना याद रखिएगा, इसमें आपके पास होता है पैन सिस्टोलिक मरमर, प्रोड्यूस हियर, प्रोड्यूस मरमर
here जनाब अली known as आपके पास कौन सा है पेनसिस्टोलिक मर्मर, पेनसिस्टोलिक मर्मर, पेनसिस्टोलिक मर्मर। और इसका दूसरा नाम क्या है हालोसिस्टोलिक मर्मर। आगे लिखें एंड बेस्ट हेयर्ड at left parasternal border, best heard at left parasternal border। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना है। अच्छा पेनसिस्टोलिक मर्मर के अभी तक आपने कहाँ कौन सी देखे हैं डायग्नोस बताएंगे मुझे? पेनसिस्टोलिक मर्मर आपने या हालोसिस्टोलिक मर्मर आपने कहाँ पढ़ा है? सर वो ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, ओके, फिर सर माइट्रल रिगर्जिटेशन, ओके, और यहाँ पे पढ़ा है वीएसडी में। तो यही आपने 3 इसके डिफरेंशियल डायग्नोस याद रखने हैं। ठीक हो गया। अब इसको थोड़ा सा समझ लो। ये आपके पास सिंपल फॉर्चून में ह्यूमन हार्ट है ना, ठीक है, और ये आपके पास है। मैं ये कहता हूँ आफ्टर बर्थ जनाब अली यहाँ पे किसी का डिफेक्ट आ गया, यहाँ पे क्या है डिफेक्ट आ गया, मुझे ये बताना है, आप लोग मुझे ये बताइएगा। यार मेरा आपसे क्वेश्चन है, ये राइट एट्रियम है, ये राइट वेंट्रिकल है, डर से पहले ये समझ ले यार प्लीज। ये लेफ्ट एट्रियम है, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है। आफ्टर ये इंट्रावेंट्रिकुलर सेप्टम में डिफेक्ट आ गया, यहाँ से ब्लड भी आ रहा है इसमें, यहाँ से ब्लड भी आ रहा है इसमें। तो मुझे ये था जब इसकी फिलिंग पूरी होगी यहाँ पे इसमें ये ब्लड का शंट इधर से इधर होगा ना, इधर से ब्लड भी आता जाएगा, इधर भी आता है, दोनों ने इधर पल्मोनी वाल्व होगा और साथ में एओर्टा में रन कर, ये एओर्टिक वाल्व इसमें सॉरी ये पल्मोनी ट्रंक में रन, ये एओर्टा में रन कर। अब मुझे ये बताएं ये दोनों आपके पास सिस्टोल में जाएंगे ना, क्योंकि ब्लड इसमें भी है, ब्लड इसमें भी है, तो भाई आपके पास ये सिस्टोलिक, हाँ जी, तो सिस्टोलिक में जब ये जाएंगे तो S1 अब मुझे एक बात बताएं, ये ऊपर वाले वाल तो क्लोज होंगे ना, उनसे S1 साउंड हो। अब ये इन वाल के ऊपर आपके पास जनाब प्रेशर एक तरह से पड़ेगा, तो मुझे एक बात बताएं, एक रश की वजह से प्रेशर की वजह से साउंड प्रोड्यूस होगा? यस सर। इसकी इधर वॉल पे इधर प्रेशर प्रोड्यूस होगा ना, ये डिफेक्ट के ऊपर प्रेशर जब पड़ेगा, ये कंट्रैक्टर में प्रेशर पड़ेगा, प्रेशर से पैन मतलब पूरे सिस्टोल में आपके पास क्या होगा, हाँ जी, साउंड मिलेगा। ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो ये आपने पॉइंट याद रखना। ठीक हो गया। नेक्स्ट आगे लिखें मर्मर ऑफ पीडीए, नंबर 6 पे लिखें मर्मर ऑफ पीडीए। पीडीए के जो मर्मर है उनकी बात कर लेते हैं। हाँ बताएं यार, इसमें हिस्ट्री किस चीज की होगी पीडीए में? ये कंजेनिटली है ना, ठीक है, तो हिस्ट्री किस चीज की होगी? हिस्ट्री ऑफ, हाँ जी बताएं यार, रूबेला वायरस, ठीक है। अच्छा, तो इसमें जो मर्मर आएगा यार, इसमें से हुक्म में से एमसीक्यू आता है, हुक्म वाला एमसीक्यू आता है, इसको ऊपर लिख लें, इसमें से एमसीक्यू आता है, ठीक है, यंग एथलीट के साथ। अच्छा, तो ये इसमें से भी एमसीक्यू। अब इसमें जो मर्मर कौन सा होगा? मशीन लाइक कंटीन्यूअस मर्मर, कंटीन्यूअस मर्मर, हाँ जी, मशीन लाइक मशीन, ऐसे ही है ना, लाइक मशीन। तो ये भी मेरे ख्याल में मैंने बताया होगा। फॉर एग्जांपल ऐसे है ना, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक एक है, और यहाँ से ये आपके पास सिस्टोलिक फेज है, ये सिस्टोलिक है, ये आपके पास क्या है, डायसिस्टोलिक फेज है। अब एक मर्मर है, आपने स्टेथ को यहाँ पे रखा और आप यहाँ से सुनते जा रहे हैं, लेकिन विदाउट एनी ब्रेक आपको यही मर्मर डायसिस्टोल में भी मिला। तो ये आपके पास कौन सा होगा? कंटिन्यूअस आप सुनते जा रहे हैं, इसलिए इसको क्या कहते हैं? ये मशीन लाइक मर्मर है। यार आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया? एनी क्वेश्चन? हाँ क्लियर सर, क्लियर है। अच्छा, इसको अच्छा, एओर्टिक वॉल की लीजन एक रह गई आपके पास। आपने पीडीए भी कर लिया, आपने बीएसटी भी कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पे आपने जनाबले हुक्म की बात कर ली है। लिखे आगे लास्ट पे एओर्टिक रिगर्जिटेशन, एओर्टिक रिगर्जिटेशन। अब इसमें थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। एओर्टिक रिगर्जिटेशन की अगर मैं बात करूँ ना, तो पहले तो लिखे हेयर प्रोड्यूस
प्रोड्यूस मरमर हेयर। यहाँ पे जो मरमर प्रोड्यूस होगा उसका नाम लिखें अर्ली डायसिस्टोलिक डिक्रीसेंडो मरमर। अर्ली डायसिस्टोलिक डिक्रीसेंडो मरमर, ठीक है। एंड लिख ले पहले, फिर समझिए इसको। एंड बेस्ट हेयर एट लेफ्ट लोअर स्टर्नल बॉर्डर। ये लोकेशंस आपने याद रखनी है, ठीक है। लेफ्ट लोअर स्टर्नल बॉर्डर या फिर एयोर्टिक रूट डायलेशंस होगी इसमें, ठीक है। अच्छा जी, अब कुछ इसके लिखे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें आपको क्या मिलेंगे जी? इसमें जो आपके पास इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, वाइड पल्स प्रेशर होगा इसमें, वाइड पल्स प्रेशर मिलेगा आपको, ठीक है। और इसमें आप लोगों को जनाबे अली मिलेगा जो इसके काजेज हो सकते हैं। अच्छा जी, उसके बाद हाइपरडायनामिक पल्स होगी, ठीक है। अच्छा, इसके लिखे कुछ काजेज, नंबर 2 पे लिखे काजेज जो आपके पास इटियोलॉजीज आपको मिलेंगी। जो इटियोलॉजीज हो सकती है ना, वो आपके पास क्या हो सकती है? बाइकस्बिड एयोर्टिक वाल्व हो सकता है, बाइकस्बिड एयोर्टिक वाल्व हो सकता है, वाल्व हो सकता है। वैसे तो इसके 3 कस्म है, ठीक है। ये आपके पास मतलब के करवा सकता है। फिर इसके के अंदर एंडोकार्डाइटिस अगर किसी को है, एंडोकार्डाइटिस करवा सकती है। फिर इसमें जनाबली आपके पास, हाँ जी, एयोर्टिक रूट डायलेशन, एयोर्टिक रूट डायलेशन ये काज हो सकती है। फिर इसी के अंदर रूमेटिक फीवर हो सकती है, रूमेटिक जनाबली फीवर हो सकती है, ठीक है। और ये आपने पॉइंट याद रखना। मतलब क्या, निमोनिक आप लोग लिखें, इसको याद रखने के लिए निमोनिक है, निमोनिक इसके लिए लिखें बियर, BEAR, बियर। तो ये आप लोग पॉइंट, बी से बाइकस्बिड, ई से एंडोकार्डाइटिस, ए से एयोर्टिक रूट और आर से क्या है? रूमेटिक फीवर। तो ये आप लोगों को इसमें पॉइंट पता होना चाहिए। और प्रोग्रेस टू द लेफ्ट हार्ट फेलियर, ये लेफ्ट हार्ट फेलियर भी आपके एक तरह से करवा सकते हैं, आपको पॉइंट इसका पता होना चाहिए। अच्छा जी, इसमें इसको समझ लें थोड़ा सा। दिस इज अ सिंपल 4 चैम्बर ह्यूमन हार्ट। एयोर्टिक वाल्व आपके पास यहाँ पे है, ये एयोर्टिक वाल्व ओपन इनटू एयोर्टा, ऐसे ही है ना, एयोर्टा के अंदर। अब ये वाल्व आपके पास वीक है, फॉर एग्जांपल अब ये है ना कि आपके पास जनाबे अली जब लेफ्ट वेंट्रिकल इसमें फिलिंग होगी, इसने क्या करना है? सिस्टोल करना है ना, क्या करना है? Yes, sir. सिस्टोल करना है। सिस्टोल के जहाँ जब जनाबे अली प्रेशर आएगा, इसमें 120 आपके पास क्या जी? प्रेशर आ गया, मिलीमीटर मर्क्यूरी प्रेशर है। ये सुन ले प्लीज, जब ये 120 प्रेशर आ गया, अगर तो ये वाल्व ठीक है, ओके, ब्लड आगे भी चला जाएगा, जो ब्लड रह जाएगा उसके बाद प्रेशर ये क्लोज हो जाएगा, नॉर्मली तो क्लोज हो जाएगा। अब होना क्या है कि भाई आपका जब लेफ्ट वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, कॉन्ट्रैक्ट में ब्लड यहाँ पे इजेक्ट हो गया, हो गया ना, तो फिर इजेक्शन के बाद ये किस में जाएगा? सिस्टोल टू डायसिस्टोल में। जब ये डायसिस्टोल में जाएगा और जैसे ये इधर प्रेशर ज्यादा, इस वीक वाल्व के ऊपर प्रेशर जब बढ़ेगा तो भाई बैक फ्लो जाएगा ना, फिर वो डायसिस्टोल में जा रहा था, यहाँ से रिगर्जिटेशन हुई है तो मरमर आपके पास आएगा ना फिर। तो मरमर अर्ली डायसिस्टोलिक, हाँ जी, मरमर होगा जो बाद में अर्ली डायसिस्टोलिक डिक्रीसेंट, वो जो कम हो जाएगा बाद में। मतलब अर्ली डायसिस्टोलिक मरमर भी सिंपल आपको कह सकते हैं, डिक्रीसेंट नाम लिख, अर्ली डायसिस्टोलिक मरमर भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को पॉइंट इसमें पता होना चाहिए। हाँ जी, एनी क्वेश्चन प्लीज बताएं ना। क्लियर है? ओके, नेक्स्ट लास्ट पे इसमें एक और मरमर लिखे, हेडिंग दें हाइपर डायनामिक सर्कुलेशन मरमर। लास्ट पे लिखें हाइपर डायनामिक सर्कुलेशन
सर्कुलेशन मरमर, ठीक है जी, हाइपर डायनामिक सर्कुलेशन मरमर। अब इसमें कौन सा मरमर होगा आपके ख्याल में? हाँ जी बताएं ना यार मुझे। हाइपर वॉल्यूम ओवरलोड की वजह से इसमें आपके पास मरमर कौन सा होगा, बताएं आप यार। हाइपर डायनामिक जो होगा सर्कुलेशन, आपके पास बहुत ज्यादा वॉल्यूम होगा, कौन कौन सी कंडीशन हो सकती है? अनीमिया, प्रेगनेंसी, हाइपोथायरायडिज्म और सीएफ कार्डियक कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर हो सकता है, वेट बेरी बेरी वही, और इसके साथ बोनी प्रॉब्लम हो सकती है। ये सारी हम लिखेंगे ना। यस सर। तो भाई इसमें जो आपके पास हिस्ट्री मिलेगी, हिस्ट्री कौन सी होगी? अनीमिया की होगी, बताएं मुझे। यस सर। प्रेगनेंसी की हो सकती है, यस सर। प्रेगनेंसी की हो सकती है। अच्छा, हाइपोथायरायडिज्म के साइन एंड सिम्टम हो सकते हैं। यस। हाँ, हाइपोथायरायडिज्म जनाबे अली साइन एंड सिम्टम हो सकते हैं। फिर इसमें बोनी प्रॉब्लम, वही आपके पास डिफ्यूज पेगर बोनी डिजीज हो सकती है ना, तो बोनी प्रॉब्लम हो सकती है, हिस्ट्री की नहीं हो सकती। बोनी प्रॉब्लम की हिस्ट्री हो सकती है। इसमें आपके पास CCS की हिस्ट्री हो सकती है। इसमें आपके पास जनाबे अली बोनी प्रॉब्लम, CSF साइन एंड सिम्टम ऑफ जी आईवी सर, आईवी इन्फ्लुएंस। हाँ जी, आईवी इन्फ्लुएंस। आईवी इन्फ्लुएंस, बिल्कुल हाँ, आईवी इन्फ्लुएंस इसकी हिस्ट्री हो सकती है भाई। अच्छा, अब इसमें जो मरमर मिलता है ना आपको, मरमर का नाम है प्रोड्यूस, लिखें जी प्रोड्यूस मरमर, प्रोड्यूस मरमर हियर। यहां पे जो मरमर आपको मिलेगा वो आपके पास है पैन सिस्टोलिक मरमर। कौन सा? पैन सिस्टोलिक, सिस्टोलिक मरमर। यार पीछे ब्लड बहुत ज्यादा है तो फीलिंग जल्दी से होती जाएगी ना, प्री लोड ज्यादा होगा, प्री लोड जब ज्यादा होगा तो आपके पास फीलिंग इनकी जल्दी से होती रहेगी, सिस्टोल आपका चलता ही रहेगा, ऐसे ही है ना। yes, तो फिर आपके पास कौन सा मरमर मिलेगा? पैन सिस्टोलिक मरमर। तो ये आप लोगों को इसमें से पता होना चाहिए। इसको करें डॉक्टर साहब। तो दिस इज ऑल अबाउट हार्ट मरमर्स फ्रॉम द फर्स्ट स्टेप 1 पेज नंबर 300 फर्स्ट स्टेप 1 2021 एडिशन। अब इसके जो क्लिनिकल केसेस हैं कुछ हम इंशाल्लाह ऑनलाइन करेंगे टैब के ऊपर, ठीक है, और इसकी रीडिंग कर लेंगे। थैंक्स फॉर योर अटेंशन, फॉर योर कंसंट्रेशन। लेक्चर डिसमिस टिल टुमारो।